एक सुनसान पुराने स्टेशन पर एक खाली ट्रेन सालों से खड़ी थी। उसी ट्रेन के एक डब्बे में एक चिड़िया ने अपना छोटा सा घोंसला बना रखा था, जिसमें उसके नन्हे अंडे थे। हर दिन चिड़िया खाना ढूंढने बाहर जाती और वापस लौट आती। एक दिन जब वे दाना लेने गई, तभी अचानक वो पुरानी ट्रेन कई साल बाद चल पड़ी। चिड़िया घबरा गई और पूरी ताकत से उड़कर ट्रेन के पीछे पीछे जाती रही। उसका घोंसला और अंडे उसी ट्रेन में थे। जब ट्रेन एक नए स्टेशन पर जाकर रुकी तो चिड़िया तुरंत अंदर पहुंची। उसने देखा उसका घोंसला बिल्कुल सुरक्षित था। वो अंडों पर बैठ गई